الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم، والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا، يود أحدهم لو يعمر ألف سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر، والله بصير بما يعملون. قل ما كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. ما كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم، بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. صدق الله العلي العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. تو یہ ایک پیج جس کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے، دراصل جو اسٹینڈرڈ قرآن ہے جو 20 پیج کا ایک جز ہوتا ہے، اس کے اعتبار سے 15واں پیج ہے. تو الحمدللہ آج ہم لوگ 3 کوارٹرز آف جز نمبر 1 اور پارا نمبر 1 کو انشاءاللہ مکمل کر لیں گے. یہ اللہ کا کرم ہے اور یہ اللہ کا فیض. آیت نمبر 94 میں ارشاد ہوتا ہے قل. پہلے ہم لفظ بلفظ ترجمہ کرتے ہیں تاکہ اسے سمجھنے میں زیادہ آسانی. قل، کہیے. ان کانت لکم الدار الاخرہ، اگر ہے تم سب کے لیے آخرت کا گھر، عند اللہ اللہ کے نزدیک، خالصتاً ایکسکلوسیولی، من دون الناس باقی لوگوں کا کوئی شیئر نہیں، فتمنوا الموت تو تم لوگ موت کی تمنا کرو، ان کنتم صادقین اگر تم سچے ہو.
फिर उसके बाद दूसरी आयत जो इसी से कनेक्टेड है, वलन यतमन्नौहु अबदन बिमा कद्दमत अयदीहिम, ये लोग यानी जूस हरगिज हरगिज तमन्ना नहीं करेंगे मौत की, बिमा कद्दमत अयदीहिम, बिमा फॉर व्हाट, कद्दमत जो कुछ उन्होंने एडवांस में भेज दिया, अयदीहिम अपने हाथों के सामने यानी एडवांस में, वल्लाहु और अल्लाह अज़्ज़ वजल अलीमुन बिज़्ज़ालिमीन, अलीमुन यानी सब कुछ जानने वाला है, बिज़्ज़ालिमीन ज़ालिमीन के हवाले से। आयत नंबर 96 भी इसी से कनेक्टेड, वलतजिदन व एंड ला इंडीड तजिदन अगेन श्योरली यू विल फाइंड हुम देम वलतजिदन्नहुम, और ए मेरे हबीब आप इन लोगों को यकीनन यकीनन पाएंगे, अहरसन नास, हरीस मीन्स ग्रीडी, अहरस मीन्स एक्सट्रीमली ग्रीडी मोस्ट ग्रीडी, अहरसन नास ग्रीडियस्ट पीपल अला ओन हयात लाइफ फॉर लाइफ और ओन लाइफ, वमिन अल्लज़ीन अशरकू, Not only ordinary people, they are greediest among them, but even وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا, they are greedier than polytheists. يَوَدُّ أَحَدُهُمْ, يَوَدُّ means loves, desires, comes from مَوَدَّ. يَوَدُّ أَحَدُهُمْ, one of them means these enemies of you or these abusers of you. أحدهم, one of them or each of them loves, desires, yearns for what? لو يعمر ألف سنة, if they were given the life, يعمر عمر means life, if they were given the life ألف سنة for 1,000 years, وما هو, and even if they were given the life of 1,000 years, وَمَا هُوَ, this extended life, even that extended life is not going to protect them or preserve them or save them. مُزَحْزِحْ, all these meanings can be encapsulated in this word. مُزَحْزِحِهِ مِنَ الْعَذَابِ, from punishment. أَنْ يُعَمَّرْ, whatever years, 1,000 years, 2,000 years, 10,000 years, whatever years they live, it's not going to protect them from the punishment which is waiting for them. Wallahu basirun bima ya'malu, and Allah Azza wa Jal, basir means is fully cognizant, fully aware, bima for whatever ya'malun they perform. So this is how the literal translation goes, and those people who know a little bit of Quranic Arabic, it will be very beneficial for them. And in fact, this is how people learn Quranic Arabic. तो ये तीन आयतें एक ही बात को बयान कर रही हैं और उसी की डिटेल्स है और उसी को सप्लीमेंट कर रही है। दरअसल तीनों आयतों में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एड्रेस किया है कौम यहूद को, जैसा कि हम इससे पहले अर्ज कर चुके हैं और बार बार अर्ज कर चुके हैं कि कुरान की आयतें इरिस्पेक्टिव ऑफ the background of the revelation, irrespective of the context, limited nahi hai, open hai. Aur Allah Rabbul Izzat aisa nahi hai ke ek khas group se communicate kar raha tha aur ye ayatein aaj ke zamane mein obsolete hain. Nahi, aaj ke zamane mein bhi ayatein usi tarah se valid hain jis tarah se us zamane mein valid thi, aur aaj ke zamane mein not only for that specific group balki har insaan ke liye ayatein दर्स हैं, हिदायत हैं और इबरत। तो दरअसल जब आप कुरान को देखेंगे तो जगह जगह आपको कौम यहूद का एरोगेंट नेचर आपको दिखाई देगा कि उनके यहाँ यूं तो बहुत सी बीमारियां थी, लेकिन जो उन तमाम बीमारियों का सरचश्मा था, जो उन तमाम बीमारियों का रूट कॉज था, वो था एरोगेंस,
अनफॉर्चुनेटली उनके अंदर एरोगेंस बहुत ज्यादा था, और जब इंसान के अंदर एरोगेंस ज्यादा होता है तो फिर सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स भी पैदा होता है, फिर दूसरों को वो अब्यूज करना भी शुरू करता है, इसलिए कि दूसरे इंसानों को फिर वो इंसान नहीं समझता, उनको कैटल समझने लगता है, जो अनफॉर्चुनेटली यहूदियों के यहाँ पाया जाता है। अलबत्ता यहूदियों के यहाँ ही नहीं पाया जाता, बहुत से मुसलमानों में भी ये मिजाज पाया जाता है। अगर एक इंसान दूसरे इंसान पे जुल्म कर रहा है, ज्यादती कर रहा है और उसका अब्यूज कर रहा है, तो चाहे वो किसी भी दीन का हो, किसी भी मजहब का हो, इसका मतलब ये है कि उसके अंदर एरोगेंस पाया जाता है, किब्र। और एरोगेंस वो बुराई है जिसके सिलसिले में जो मासूमीन अलैहिस्सलाम की रवायात हैं वो निहायत शॉकिंग है। फॉर एग्जाम्पल, एक हदीस है हुजूर से, क्या फरमाते हैं, ला यदखुलुल जन्नह मन कान फी कल्बिही मिथ्क़ालु ज़र्रतिन मिनल किब्र। अगर किसी इंसान के दिल में जर्रा बराबर भी तकब्बुर होगा, एरोगेंस होगा, वो जन्नत में दाखिल नहीं हो सकता। इसलिए कि एरोगेंस एक बुराई नहीं है, वो रूट कॉज है जो अपने साथ बुराइयों के बंडल्स लेके आता है, बुराइयों के पैकेजेस लेके आता है। या फॉर एग्जांपल, एक दूसरी हदीस है जिसमें यह कि अल किब्र रिदाउल्लाह, ये अपने को बड़ा समझना, ये चीज सिर्फ अल्लाह के लिए है, ये चीज सिर्फ अल्लाह को जेब देती है, वो बड़ा है, बाकी कोई और नहीं। अल्लाह अकबर इस्लाम का जो स्लोगन है कि मुसलमान हर सुबह शाम रिपीट करते हैं, और अनफॉर्चुनेटली तमाम पस्त काम करते हैं इस अजीम स्लोगन के साए, अल्लाह अकबर, अल्लाह इज द ग्रेटेस्ट। अल्लाह की ग्रेटनेस हमारे अंदर ग्रेटनेस पैदा कर, अलबत्ता हमारी ग्रेटनेस ये है कि हमारे अंदर हम्बलनेस पैदा हो। अल्लाह की ग्रेटनेस ये है कि वो ग्रेट है, हमारी ग्रेटनेस ये है कि हम हम्बल हो। ये और बात है कि इस नारे तकबीर जो ग्रेटनेस ऑफ अल्लाह को याद दिलाने के लिए है और अपनी हम्बलनेस को रिमाइंड कराने के लिए, इसके साए में तमाम एरोगेंट काम किए जाते हैं, तमाम पस्त और घटिया हरकतें की जाती हैं। बहरहाल, तो यहूदियों के अंदर यह खसलत बहुत ज्यादा ऑब्वियस थी, डोमिनेंट थी, और अनफॉर्चुनेटली आज तक जो ज़ायनिस्ट हैं उनके अंदर यह खसलत हर जगह आपको दिखाई देगी, दुनिया में जहां कहीं भी हो उनकी मेंटालिटी यही दिखाई देगी। कुल इनकानत लकुम उद्दारुल आखिरा, तो वो जो उनके अंदर एरोगेंस पाया जाता था उसकी वजह से उनके तरह तरह के अजीब गरीब क्लेम्स थे। फॉर एग्जाम्पल, कुरान में दूसरी जगहों पे को कहते थे नहनो अबनाउल्लाह वाहिब्बा, वी आर द चिल्ड्रन ऑफ गॉड एंड वी आर द मोस्ट बिलव्ड वंस टू अल्लाह अज़्ज़ा वजल। ये अजाब, ये पनिशमेंट, ये जन्नत, ये जहन्नम और ये तमाम चीजें तुम्हारे लिए हैं, इनका हमसे कोई ताल्लुक नहीं है, हमारे लिए स्पेशल लाइन होगी, वी आर इन स्पेशल कैटेगरी, नहनो अबनाउल्लाह चिल्ड्रन ऑफ अल्लाह वाहिब्बा, और हम उसके महबूब हैं। अनफॉर्चुनेटली अगर आप देखें तो खुद ये नोशन बहुत से मुसलमानों में भी पाया जाता है और बहुत से उनमें भी पाया जाता है जो अपने को अहले बैत अलैहिस्सलाम से जोड़े हुए, यानी गैरों का स्लोगन हमारे अंदर इन्फिल्ट्रेट कर गया है। या ये कि एक दूसरी जगह पे अल्लाह इसी कुरान में फरमाता है कि उनका एक दावा यह भी था, लन यदखुलल जन्नह इल्ला मन काना हूदन औ नसारा, कि जन्नत में कोई नहीं एंटर होगा सिवाय उसके के जो यहूदी हो या ईसाई। तो गोया यहूदियों का दावा यह था कि जन्नत में सिर्फ यहूदी जाएंगे और ईसाइयों का दावा यह था कि जन्नत में सिर्फ ईसाई जाएंगे। या उनका एक स्लोगन और भी अल्लाह ने जो कुरान में जिक्र किया वो ये है, लन तमस्सना नार इल्ला अय्याम मअदूदा, अगर हम जहन्नम में गए भी तो बस चंद दिनों के लिए जहन्नम में जाएंगे। तो ये तमाम चीजें वो कहते थे, और जाहिर है कि इन तमाम चीजों की कोई क्रेडिबिलिटी नहीं, कोई सनद नहीं, कोई ऑथेंटिसिटी नहीं। तो हमारे यहाँ बहुत से जाकिरीन भी हैं अनफॉर्चुनेटली इल्म की कमी की वजह से, या वही एरोगेंस जो उनके अंदर पाया जाता था, या बहुत से शुआरा हैं, और शुआरा ने बहुत काम खराब किया अनफॉर्चुनेटली। वो जो अशार कहते हैं, कभी कभी एक शेर एक घंटे की बल्कि 10 घंटे की स्पीच पे भारी होता है इन टर्म्स ऑफ इफेक्टिवनेस, और उसको लोग लाइटली लेते हैं, और जिसे देखिए वही शेर कह रहा है और उसमें आए बाएं शाएं कुछ भी वो
بک رہا ہے اور اس کو لوگ گنگنا رہے ہیں, پڑھ رہے ہیں. جو چیز انسان مسلسل پڑھتا رہتا ہے, سنتا رہتا ہے, اس کا افیکٹ انسان کے اوپر ہوتا ہے, چاہے وہ نہ بھی چاہے. تو یہ چیزیں سیریس ہیں, ان کو سیریسلی لینے کی ضرورت ہے. لیکن بہرحال جہالت تو جہالت ہے, وہ اپنا کام کرے گی. تو بہت سے ذاکرین ہیں, وہ ممبر سے فری میں جنت بھی بانٹتے ہیں, اور بہت سے شعرا ہیں, اور وہ لوگوں کو بے باک بھی بناتے ہیں کہ آپ کو ڈرنے کی کیا ضرورت ہے, آپ کو گھبرانے کی کیا ضرورت ہے. یہ تمام چیزیں تو دوسروں کے لیے ہیں, آپ جو دل چاہے کریں, بس آپ علی علی کرتے رہیں اور آپ جنت میں چلے جائیں گے. جو بہت بڑی غلط فہمی ہے وہ یہ, یہ صحیح ہے کہ حدیثوں میں کہا گیا ہے کہ جو علی کے ماننے والے ہیں وہ بہترین لوگ ہیں, اس میں کوئی شک نہیں. لیکن لوگوں نے اس کو فلپ اوور کر دیا ہے, بجائے اس کے کہ بہترین بنے تاکہ علی کے چاہنے والوں میں شمار ہو, بس وہ اپنے خیال میں جو ان کا اپنا پرسیوڈ انداز ہے علی کو چاہنے کا, وہ اس دائرے میں آ گئے تو آٹومیٹکلی وہ سمجھتے ہیں کہ وہ بہترین انسان ہے. حدیث کا یہ مطلب نہیں ہے. حدیث کا یہ مطلب ہے کہ جو علی کے چاہنے والے ہوں گے وہ بہترین ہوں گے. یعنی جب پوری دنیا کے انسانوں کو ایکسپلور کیا جائے گا تو جو علی والے ہوں گے, جو علی سے محبت کرنے والے ہوں گے, جو علی سے کنیکٹڈ ہوں گے, وہ بیسٹ لوگ نظر آئیں گے. بیسٹ لوگ نظر آئیں گے تقوی کے اعتبار سے, علم کے اعتبار سے, معرفت کے اعتبار سے, شرافت کے اعتبار سے, نجابت کے اعتبار سے, طہارت کے اعتبار سے, محبت خدا کے اعتبار سے, خوف ختم خدا کے اعتبار سے, اپنی پرسنل لائف میں, اپنی سوشل لائف میں, اپنی فیملی لائف میں, جتنے بھی اسپیکٹس آپ تصور کر سکتے ہیں ہر اعتبار سے وہ بہترین لوگ دکھائی دیں گے. اور اس سلسلے میں امام کا ارشاد بھی, اگر کوئی بستی ہو اور وہاں پہ 1000 لوگ ہوں یا 10,000 لوگ ہوں, تو جو ہمارا چاہنے والا ہوگا وہ سب سے ڈسٹنکٹ ہو. لوگوں نے چیزوں کو الٹ دیا اور تحریف کر دی. یہ سب چیزیں بھی تحریف کی کیٹیگری میں آتی ہیں. بہرحال تو ان کے اس نیچر کو اللہ رب العزت نے یہاں پہ کنڈیم کیا ہے, اور ہمارے لیے درس یہ ہے کہ ہم صرف ان کو ان آیتوں کو یہودیوں سے محدود کر کے نہ دیکھیں, بلکہ ان آیتوں کو پیش نظر رکھ کے ان کو مرر بنا کے خود اپنی تصویر بھی دیکھیں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ خدا نہ خواستہ یہ ایٹریبیوٹس اور یہ کیریکٹرسٹکس پائی جاتی ہیں. قل ان کانت لکم الدار الآخرۃ, اور ان کے جو کلیمز تھے ان میں سے ایک کلیم یہ بھی تھا کہ آخرت کا گھر یعنی آخرت وہ تو ہمارے لیے مخصوص ہے, خالصتم من دون الناس, لوگوں کا اس میں کوئی شیئر نہیں ہے, اٹ از ریزروڈ فار اس ایکسکلوسیولی. تو اللہ رب العزت نے قرآن میں آیت اتاری, فتمنوا الموت ان کنتم صادقین, اگر تم اللہ کے بیٹے ہو, اگر تم اللہ کے محبوب ہو, اگر جنت تمہارے لیے ہے, آخرت تمہارے لیے ہے, اور اگر تم جہنم میں گئے بھی تو بس چند دنوں کے لیے جاؤ گے, تو موت کی تمنا کرو, اس لیے کہ تمہیں یہ سب کچھ ملنے والا ہے موت کے بعد, تو موت کی تمنا کرو. موت سے اتنی بری طرح سے فرار کیوں اختیار کر رہے ہو, ان کن تم صادقین, اگر تم سچے ہو. اب یہاں پہ ایک کوشچن یہ بھی ذہن میں پیدا ہوتا ہے کہ کیا موت کی تمنا کرنا جائز ہے؟ موت کی دعا کرنا یا موت کی تمنا کرنا اچھی بات نہیں ہے. اللہ رب العزت نے ان کو یہاں پہ چیلنج کیا ہے کہ تم موت سے ڈرتے کیوں. موت کی تمنا کا مطلب یہ نہیں کہ تم موت میں کود پڑو, یعنی موت سے بھاگنا بند کر دو. اور یہاں پہ اللہ رب العزت ظاہر سی بات ان کو چیلنج کر رہا ہے, ان کو ایک مرر دکھانے کے لیے, ان کو ایک شیشہ دکھانے کے لیے, آئینہ دکھانے کے لیے, کہ جو کچھ تم کہہ رہے ہو یہ سب فضول کی باتیں ہیں, اگر ان میں کہیں سے کوئی سچائی ہوتی تو تم موت سے اس بری طرح سے نہ بھاگتے. رسول اللہ کے چچا حضرت عباس بیمار ہوئے, رسول اللہ ان کی عادت کے لیے گئے تو دیکھا کہ وہ بیماری سے نڈھال ہیں اور وہ موت کی دعا کر رہے ہیں. تو حضور نے فرمایا, یا عم رسول اللہ لا تتمنى الموت, اے رسول کے چچا آپ موت کی تمنا نہ کیجیے, زندگی بہت قیمتی ہے, اگر آپ نیکوکار ہیں تو اس زندگی کے ذریعے سے آپ کی نیکیوں میں اضافہ ہوگا, اور اگر آپ گنہگار ہیں تو اس زندگی کے ذریعے سے آپ کو توفیق توبہ ملے گی, اور آپ توبہ کر کے اپنے پاسٹ کو کریکٹ کر سکتے ہیں, ریکٹیفائی کر سکتے ہیں. قل ان کانت لکم الدار الآخرۃ عند اللہ خالصۃ من دون الناس فتمنوا الموت ان کنتم صادقین, اگر تم سچے ہو. ولن یتمنوا, اور پھر اللہ فرماتا ہے آیت نمبر 95 میں, ولن یتمنوا, یہ گروہ
اور وہ تمام لوگ کے جو اس کیٹیگری میں آتے ہیں. وَلَنْ يَتَمَنَّوْهُ أَبَدًا They will never ever yearn for death, desire for death. بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ جو کچھ انہوں نے بھیج رکھا ہے اپنے ہاتھوں سے ان ایڈوانس اس کی وجہ سے. دیکھیں موت سے ڈر مینلی دو وجہوں سے ہوتا ہے, یا یہ کہ موت کے بعد انسان کو فنا دکھائی دے, موت انسان کو انائلیشن دکھائی دے. موت کا مطلب ہے کہ اب وہ گیا, ختم ہو گیا, اب وہ نہ اپنے ریلیٹو سے مل سکے گا, نہ اللہ سے مل سکے گا, نہ اس کی زندگی میں کوئی نعمت ہوگی, نہ اسے پھر زندگی ملے گی, نہ اسے جنت ملے گی, اور نہ اسے حساب و کتاب کی منزلوں سے گزرنا ہوگا. ابسلوٹ انائلیشن, اینڈ آف ایوری تھنگ. تو جس کے ذہن میں موت کا یہ کانسیپٹ, ظاہر سی بات ہو موت سے ڈرے گا, وہ اس دنیا میں جو کچھ بھی کر رہا ہے اس کو کچھ ملنے والا تو ہے نہیں, مر گیا تو سب کچھ ختم ہو گیا, تو وہ اس دنیا سے چپکا رہے گا اور اس دنیا کی محبت اس کو اپنا اسیر بنائے رہے گی. اور موت سے ڈرنے کی دوسری وجہ سوء عاقبت, انسان کو اپنی عاقبت کا خطرہ ہو اور بری طرح سے خطرہ ہو, اور اسے یقین ہو کہ جو کچھ اس نے کیا ہے اسے وہاں پہ کیا ملنے والا ہے. تو یہ دو چیزیں ہوتی ہیں جن کی وجہ سے انسان کو شدید موت کا ڈر ہوتا ہے, اور تمام روایات میں اس بات کا انڈیکیشن ملتا ہے, اور معصومین علیہ السلام نے مختلف انداز میں اس چیز کو واضح کیا ہے. ورنہ موت حقیقت میں کوئی ڈرنے کی چیز نہیں ہے. موت کے لیے جو امام حسین کا لفظ ہے وہ یہ ہے, وَمَا الْمَوْتُ إِلَّا قَنْطَرَةٌ Death is nothing but a bridge. یہ وہ برج ہے جو تم کو اس مصیبتوں کی آماجگاہ دنیا سے نکال کر عیش و عشرت اور راحت و آرام کی منزلگاہ یعنی آخرت تک ٹرانسفر کرتی ہے. تو موت کے حوالے سے امام حسین علیہ السلام کا یہ پرسپشن ہے, اور تمام انبیاء اور تمام ائمہ علیہ السلام نے سملر باتیں موت کے حوالے سے کہی ہیں. اور مولا علی کا مشہور ارشاد کہ علی کو کوئی فکر نہیں ہے کہ موت علی پہ آ پڑے یا علی موت پہ جا پڑے, علی موت سے اس سے بھی زیادہ مانوس ہے جتنا ایک بچہ اپنی ماں کی چھاتی سے مانوس ہوتا ہے. تو یہ تمام چیزیں اسی لیے ہیں کہ موت کے بعد کی دنیا پہ انہیں مکمل یقین ہے, اور ساتھ ساتھ موت کے بعد انہیں کیا ملنے والا ہے اس پہ بھی مکمل بھروسہ ہے. تو اگر ہم موت کے فیئر سے اور موت کی فیوری سے اپنے آپ کو بچانا چاہتے ہیں, دیز آر دا ٹو ٹولز. واللہ علیم بالظالمین, اور اللہ رب العزت ظالموں کو خوب اچھی طرح سے جانتا ہے. ان اینڈ آؤٹ کوئی بھی چیز ان کی ہڈن نہیں ہے اللہ رب العزت سے, اور ہمیشہ سے اللہ رب العزت جانتا ہے. ایسا نہیں کہ آج انہوں نے کوئی غلط کام کیا تو آج اللہ ان کو جانتا ہے, نہیں, پاسٹ میں بھی جو کچھ کر چکے ہیں سب اللہ جانتا ہے, فیوچر میں بھی جو کچھ کریں گے سب اللہ جانتا ہے. عالم کا مطلب ہوتا ہے جاننے والا, علیم کا مطلب ہوتا ہے ہمیشہ سے جاننے والا اور سب کچھ جاننے والا. تو اگر اللہ رب العزت ظالموں کو ڈھیل دیے ہوئے ہیں کہ دے روم اراؤنڈ اینڈ دے مس اراؤنڈ, دے کریٹ کرپشن ان ہز لینڈ, اٹس اونلی از اے پارٹ آف ٹیسٹ اینڈ ٹرائل, دا نیچر آف دس ورلڈ. وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَحْرَصَ النَّاسِ عَلَىٰ حَيَاةٍ, اور پھر اسی کا کنٹینیویشن, اور اے میرے حبیب آپ اس گروہ کو پائیں گے گریڈیسٹ آن لائف, اور آج بھی آپ دیکھیں تو دے آر گریڈیسٹ آن لائف. پوری دنیا میں نہ جانے کتنے لوگ ہیں ابھی تک ان کو ایک ویکسین بھی نہیں ملا, جو بیچارے چاہ بھی رہے ہیں ویکسین لینا, ان کو ایک ویکسین بھی فراہم نہیں ہے. اور وہاں پہ اگر آپ دیکھیں جو ان کا مرکز ہے تو چوتھی ڈوز چل رہی ہے, پانچویں ڈوز چل رہی ہے. وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَحْرَصَ النَّاسِ عَلَىٰ حَيَاةٍ, سب سے زیادہ رو ویگن پرسنٹیج کے اعتبار سے اسرائیل میں ہے, اس لیے کہ یہ چیز ظاہر سی بات ہے پروون ہے کہ جو جتنا زیادہ رو ویجیٹیبلس اور رو فروٹس کھائے گا رو فارم میں, نیچرل فارم میں, وہ اتنا زیادہ ہیلتھی ہوگا اور اس کی لائف ایکسپیکٹینسی بھی بڑھ سکتی ہے. اس سلسلے میں کافی ریسرچز موجود ہیں, ایک بہت مشہور کتاب ہے جو ہماری فیوریٹ ہے چائنا اسٹڈی, تو وہ جو وائڈسٹ ریسرچ ہے فوڈ اور نیوٹریشن کے بارے میں, اس کا جو کمپلیشن ہے اس کو کہا جاتا ہے چائنا اسٹڈی, تو اس میں بھی اس چیز کے اوپر زور دیا گیا ہے. تو دیٹس فائن کہ ایک انسان علم حاصل کرے اور جہاں تک ہو سکے
वो अपने हेल्थ को इम्प्रूव करने की कोशिश करें। इस्लाम में इन चीज़ों की बड़ी अहमियत है और बहुत ताकीद की है और इनको इबादत का दर्जा दिया गया। अव्वे आला खिदमत का जवार वशदुद आला अज़ीम जवान है कि इंसान जो कमज़ोर हो और वो तरह तरह की बीमारियों में फंसा हुआ हो और हमेशा वो दर्द में और कर्ब में उलझा हुआ हो, वो इंसान मुआशरे की उस तरह से खिदमत नहीं कर सकता जिस तरह से एक मजबूत, एक हेल्थी और एक फ्रेश इंसान मुआशरे के साथ खूबियों को और अच्छाइयों को शेयर कर सकता है। तो हमें हेल्थ पे तवज्जो देना है, मगर उसका मकसद क्या होना चाहिए, दैट मेक्स द डिफरेंस। जो पर्पस है, एक तो पर्पस ये है कि इंसान इस दुनिया में रहे और वो करप्शन करे और फसाद करे, लोगों को धोखा दे, लोगों के साथ ज्यादती करे, और दूसरा पर्पस ये है कि इंसान अल्लाह की इबादत करे, खल्क खुदा की खिदमत करे। तो दैट वुड डिटरमिन इन फैक्ट द सिचुएशन और द लेवल ऑफ आवर डिजायर टू लिव लॉन्गर। وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَحْرَصَ النَّاسِ عَلَى حَيَاةٍ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا। आम इंसानों की बात नहीं, इवन जो मुशरिक हैं नेचुरली सबसे ज्यादा ग्रीडी उनको होना चाहिए इस दुनिया की जिंदगी पे, इसलिए कि वो है कि जो अल्लाह पे ईमान नहीं रखते, वो है कि जो क्यामत पे ईमान नहीं रखते। तुम तो अहले किताब हो, तुम तो अल्लाह पे ईमान रखते हो, क्यामत पे ईमान रखते हो, फिर तुम इतना पस्त हो गए हो कि وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا, जिंदगी की दौड़ में, जिंदगी की रेस में तुम मुशरिकों से भी आगे निकल गए हो। और यहाँ पे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक स्टैंडर्ड दिया है कि दावे डोंट काउंट। अगर तुम सच्चे मुस्लिम हो तो तुम्हारे सच्चे मुस्लिम होने की बुनियादी निशानी यह है कि तुम जिंदगी की रेस में, जिंदगी की दौड़ में ऐसा ना हो कि इतना आगे निकल जाओ कि मुशरिकों को भी पीछे छोड़ो। हराम हलाल जिस तरह से भी हो तुम्हें दुनिया चाहिए, लोगों को धोखा देके, फ्रॉड करके, किसी का माल गस्म करके जो तुम्हारा हक नहीं है उसे भी लेके, फैमिली पे जुल्म करके, अफराद खाना के साथ ज्यादती करके, बहनों भाइयों के हकूक को पामाल करके, जिस तरह से भी हो सके तुम्हें दुनिया चाहिए। अगर ये सिचुएशन है तो तुम जितने भी दावे करो, एक नहीं हजार मरतबा दिन में ला इलाहा इल्लल्लाह को तस्बीह लेके हर वक्त तस्बीह वक्फ रहो और हर वक्त तुम्हारी जबान पे जिक्र खुदा रहो, दैट डजंट काउंट एट ऑल। इसका मतलब यह है कि तुम मुशरिकों से भी ज्यादा पस्त हो। और फिर अल्लाह फरमाता है وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا يَوَدُّ أَحَدُهُمْ لَوْ يُعَمَّرُ أَلْفَ سَنَةٍ, इनमें से हर एक चाहता है कि वो 1000 ईयर्स से भी ज्यादा नहीं। और जाहिर है कि 1000 ईयर लास्ट नंबर था उस जमाने में जब कुरान नाजिल हुआ, तो अरेबियन पेनिनसुला में 1000 की जो अदद है वो मैक्सिमम थी जिससे लोग फैमिलियर थे। तो यहाँ पे नॉट नेसेसरली एग्जैक्टली 1000 मुराद है, मुराद इससे है कि बहुत ज्यादा लंबी उम्र, लॉन्जेविटी के आशिक, और बस ये चाहते हैं कि वो जिंदा ही रहें और मरे ही ना। लो युअम्मरु अल्फ सना वमा हुआ भी मुजाही में रखता। और ये दिस इज रियली ब्यूटीफुल, ये कुरान का मोजज़ा है किस तरह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त चीज़ों को इस अंदाज से पेश करता है कि वो अक्ल के मुताबिक भी हो और हमारी फितरत के मुताबिक भी हो और हर इंसान उसको समझ ले। दिस इज द मीनिंग ऑफ मुबीन। मुबीन का मतलब होता है, मुबीन मीन्स मैनिफेस्ट। अल्लाह ने उनके आर्ग्यूमेंट्स रखे, फिर उसके बाद किस तरह से एक लफ्ज में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त लोगों की अकलों में पड़े हुए पर्दों को उठाता है। वमा हुआ भी मुजाही में अलादा भी नहीं। तुम 1000 साल जिंदा रहो, 2000 साल जिंदा रहो, 5, इट डजेंट मैटर, इवेंचुअली यू आर गोइंग टू डाई। आज तक कोई ऐसा गुजरा है कि जो मौत के बंधन से आजाद हो सका? वो फारसी में कहते हैं कि ये ऊंट है कि जो सबके दरवाजे पे बैठे। आज तक कोई ऐसा नहीं कि जो मौत से अपने को बचा सका। इवेंचुअली यू विल डाई, और जब वहां पे पलट के जाओगे वो पूछा जाएगा कि कितने बरस तुम उस दुनिया में रहे, तो जो यहाँ पे गफलतों के पर्दे पड़े हुए थे वो गफलतों के पर्दे जब छटेंगे, तो अगर तुम यहाँ 1000 बरस भी गुजार के गए हो, जो पूछा जाएगा कि कितने बरस रह के आए हो, तो तुम यही कहोगे यो मन उबाद, एक दिन या एक दिन से। हजरत नूह अलैहिस्सलाम 2500 बरस जिंदगी गुजारते हैं, 950 बरस तबलीग करते हैं और बाकी जाहिर सी बात है उनकी लाइफ, तो 2500 बरस
उम्र गुजार के, उम्र तवील गुजार के जब इस दुनिया से जाते और मलकुल मौत पूछते या नबी अल्लाह आपको कैसा लग रहा है इस वक्त, तो हजरत नूह ने फरमाया कि देखो मेरे घर में एक एंट्री है और एक एग्जिट है, एक एंट्रेंस है और एक एग्जिट। इस वक्त मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे मैं एंट्रेंस से घर में दाखिल हुआ और एग्जिट से घर से बाहर निकला। ये 2500 साल का खुलासा है। और जितने लोग भी यहाँ पे हैं हमारे साथ, आप चाहें तो तजुर्बा कर सकते हैं। एक मिनट के लिए अपनी आंख बंद कीजिए और मेडिटेट कीजिए। जो आपके 40 साल, 45 साल, 50 साल गुजर चुके हैं, विद इन 1 मिनट, इन लेस देन 1 मिनट, यू विल बी कैप्चर ऑल द हेडलाइंस, ऑल द डिटेल्स, नॉट ओनली हेडलाइंस बल्कि इवन डिटेल्स भी, 1 मिनट के अंदर अंदर आप सब विजुअलाइज कर लेंगे। तो 40 साल की, 45 साल की रियलिटी यही है कि आप उसे 1 मिनट के अंदर, इन लेस देन 1 मिनट, यू कैन विजुअलाइज। तो आप इसके जरिए अंदाजा भी लगा सकते हैं कि अल्लाह सरीउल हिसाब, अल्लाह बहुत फास्ट हिसाब लेने वाला। इवन हम बहुत फास्ट हिसाब ले सकते हैं अपना, अगर हम हिसाब लेना चाहें तो। दिस इज द रियलिटी ऑफ दिस वर्ल्ड। और फिर उसके बाद में अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है, वल्लाहु बसीरुम बिमा यअमलून, और जो कुछ भी ये लोग करते हैं अल्लाह उन तमाम चीजों से अच्छी तरह से अवेयर है। ये एक पॉइंट है जो इस पेज पे डिस्कस हुआ। अब दूसरा पॉइंट डिस्कस हुआ है, कुल मन कान अदुव लजिब्रील, ऐ मेरे हबीब कह दीजिए कि तुम में से जो शख्स भी जिब्रील का दुश्मन है तो उसे जान लेना चाहिए। फइन्नहु नज़्ज़लहु अला क़ल्बिक बिइज़्निल्लाह, पहले इसका हम शान नुज़ूल बयान करते हैं ताकि समझने में आसानी हो। एक यहूदी स्कॉलर रसूल की खिदमत में आने के बाद वो कहता है कि मैं आपसे 2 क्वेश्चन पूछूंगा और अगर आपने उन दोनों क्वेश्चन के वो जवाब दिए जो मेरे जहन में है तो मैं ईमान लाया। तो उसका जो मुकदमा था वही गलत था कि तुम अगर ईमान लाना चाहते हो तो तुम शर्त तो शुरू, वो ईमान कोई ईमान है कि जो शर्त आप वो कहें कि जो मैं चाहता हूं तो मैं ईमान लाऊं, डजंट मेक एनी सेंस। रसूल ने कहा कि पूछ क्या पूछना चाहता है। उसने कहा कि जब आप सोते हैं तो आपकी सूरत हाल क्या होती है। हुजूर ने कहा कि मेरी आंखें सोती हैं मगर मेरा दिल जाग रहा होता है। उसने कहा सदा, ये आपकी नबूवत की पहली दलील है। जो नबी होता है उसकी सिर्फ आंखें सोती हैं, उसका जमीर, उसका दिल इवन सोने में भी बेदार होता है और वो अवेयर होता है, वो गाफिल नहीं होता। एक लम्हे के लिए भी गफलत उस पर तारी नहीं हो सकती जो अल्लाह का बनाया हुआ। उसने कहा कि मेरा दूसरा क्वेश्चन ये है कि जो फरिश्ता आप पे वही लेके आता है उसका नाम क्या। हुजूर ने कहा जिब्रील। जैसे ही जिब्रील का नाम सुना वो भिदक गया, भड़क गया, कहा जिब्रील तो हमारा दुश्मन है, अगर मिकाइल आप पे वही ला रहे होते तो हम आप पे ईमान ले आते। अब आप अगर अभी गौर कीजिए, सोचिए तो ये कितनी बड़ी स्टूपिडिटी। आप सोचे तो आप हैरान हो जाएंगे कि व्हाट्स द डिफरेंस, और तुमसे क्या मतलब। वही जिब्रील लेके आ रहे हैं, मिकाइल लेके आ रहे हैं, इज़राइल लेके आ रहे हैं, इसराफील, इट डजंट मैटर, इट्स नॉट योर जॉब। मेन ये है कि वही आ रही है, अल्लाह की तरफ से कम्युनिकेशन हो रहा है। जो भी अल्लाह की तरफ से कम्युनिकेशन कर रहा है वो भी इज़्निल्लाह कम्युनिकेशन कर रहा है, अल्लाह की परमिशन से, अल्लाह के हुक्म से। लेकिन ये कि जब इंसान को नहीं मानना होता तो वो कोई ना कोई बहाना ढूंढ लेता है, और इंसान बहुत अजीब गरीब मखलूक है और जो ना करना चाहे उससे कोई करवा नहीं सकता, और वो एक नहीं हजारों बहाने निकाल लेता है और अपने एतबार से वो लॉजिक भी तलाश कर लेता है। बहरहाल, कुल मन काना अदू वली जिब्रील, तो इस कॉन्टेक्स्ट में आयतें नाजिल हुई और जनरली जो यहूद थे उनको जनाब जिब्रील से खास नफरत थी और उनके ख्याल में जिब्रील जो है वो अजाब के फरिश्ते थे और मिकाइल जो है वो रहमत के फरिश्ते थे। जिब्रील यहूदियों के दुश्मन थे और मिकाइल यहूदियों के, आई डोंट नो वेयर डिड दे कम फ्रॉम, वेयर डिड दे कम टू दिस कंक्लूजन फ्रॉम। कुल मन काना अदुव लजिब्रील फइन्नहु नज़्ज़लहु अला क़ल्बिक बिइज़्निल्लाह, जिब्रील ने इस कुरान को नाजिल किया है आपके सीने पर बिइज़्निल्लाह, अल्लाह के परमिशन से। जैसा कि हमने आज कहा, इट डजंट मैटर कि कौन ला रहा है तो अल्लाह की तरफ से। मुसद्दिक़ल लिमा बैन यदै, और ऐसा नहीं है कि
अगर जिब्रील ये कुरान लेके आ रहे हैं और हजरत मूसा पे जिब्रील के अलावा कोई और फरिश्ता आता था तो दोनों में कोई कॉन्फ्लिक्ट है? कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं है। कुरान जो कुछ हजरत मूसा पे नाजिल हो चुका है उसकी तस्दीक करने के लिए आया है, उसको एस्टैब्लिश करने के लिए आया, मुसद्दिकन लिमा बैन यदैह व हुदन व बुशरा लिलमोमिनीन। कुरान हिदायत है और ग्लैड टाइडिंग है, बशारत है साहिबान ईमान के लिए, उनके लिए कि जो ईमान वाले हों या जिनके अंदर ईमान लाने की सलाहियत, जिनके दिल में हम्बलनेस हो, जिनके अंदर एरोगेंस होगा वो कभी ईमान नहीं लाएगा। मन काना अदुवन लिल्लाह। अब देखिए बहुत से लोग थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, वो 10 साल रहे, बहुत से लोग थे इवन वो 23 साल तक रहे, जो रसूलुल्लाह की 23 साल जिंदगी है नबूवत की, पूरे 23 साल वो रसूलुल्लाह के साथ रहे, बट दे कुडंट बिलीव। और बहुत से लोग थे उन्होंने रसूलुल्लाह को देखा भी नहीं मगर वो ईमान के उस मरतबे भी पहुंच गए कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो मेरा भाई है, या आपने फरमाया कि मुझे उसकी खुशबू आ रही है, या आपने फरमाया कि आखिरी जमाने में लोग आएंगे कि जो मेरे भाई हों। तो सहाबा ने कहा या रसूलुल्लाह क्या हम आपके भाई नहीं है? उनका तुम हमारे सहाबी हो, तुमने देखा है तो देख के ईमान ला रहे। वो होंगे कि जो बगैर देखे हुए ऐसे ईमान लाएंगे कि जैसे देख के लोग ईमान ले आते, बल्कि उनसे भी ज्यादा। तो ये सब कुछ डिपेंड करता है प्योरिटी ऑफ हार्ट के ऊपर और हम्बलनेस ऑफ हार्ट के ऊपर। मन काना अदू लिल्लाह व मलाइकतिही व रुसुलिही, जो शख्स भी अल्लाह का दुश्मन होगा या उसके फरिश्तों का दुश्मन होगा या उसके रसूलों का दुश्मन होगा या जिब्रील व मिकाइल का दुश्मन होगा, तो इन्नल्लाह अदू लिल काफिर, तो उसे जान लेना चाहिए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत भी काफिरों का दुश्मन है। ये और बात है कि वो दुश्मनी अल्लाह रब्बुल इज्जत इस दुनिया में मैनिफेस्ट नहीं करेगा, वो दुश्मनी आखिरत में बाकायदा तौर पर दिखाई देगी अजाब की शक्ल में, जहन्नम की पनिशमेंट के शक्ल में। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन ये पैदा होता है, बात तो सिर्फ जिब्रील की दुश्मनी थी, दुश्मनी की थी, फिर अल्लाह फरिश्तों रसूलों और मिकाइल की दुश्मनी कहाँ से आ गई? वो अल्लाह बताना चाहता है कि ये सब एक है, इनमें से किसी एक की दुश्मनी हकीकत में सबकी दुश्मनी है, किसी एक का रिजेक्शन सबका रिजेक्शन है, और अगर किसी एक को इंसान सही तरह से मानता है तो वो सब तक पहुंच जाएगा। वलकद अनजलना इलैका आयातिन बय्यिनात, और मेरे हबीब हमने आप पर ये वाज़ह आयात नाजिल फरमाई है। बय्यिनात का मतलब होता है सब्सटेंशियल, मैनिफेस्ट, ऑब्वियस। वलकद अनजलना इलैका आयातिन बय्यिनात वमा यकफुरु बिहा इल्लल फासिकून, इन आयतों का कुफ्र, इन आयतों का रिजेक्शन सिर्फ उन्हीं की तरफ से होगा जो काफिर होंगे, जो फासिक होंगे। फासिक लिटरली इस्तेमाल होता है जब खजूर दरख्त से गिर जाता है और उसमें से जो सीड होता है उसको निकाल के अलग कर दिया जाता है, तो ये जो सीड निकाल के अलग कर दिया जाता है, फेंक दिया जाता है, इसको जो है वो फिस्क कहा जाता है। यानी जो काम की चीज थी, जो खाने की चीज थी, यूजफुल चीज थी, उसको ले लिया गया और उस चीज से, उस चीज को के जो जाहिर सी बात है खाने के काम नहीं आ सकता था, उसको निकाल के फेंक दिया गया। एक मीठी चीज, एक लजीज चीज, उससे उसको अलग कर दिया गया, तो इस कैफियत को फिस्क कहा जाता है। तो जब इंसान गुनाह करता है तो जो रूह की प्योरिटी है, जो रूह की स्वीटनेस है, उससे इंसान दूर हो जाता है और उससे इंसान अलग हो जाता है, जो उसकी पाकीज़ा फितरत है और जो अल्लाह का दीन है और जो अल्लाह की मोहब्बत है, ये तमाम चीज़ें खजूर के मानिंद हैं। और जब इंसान फिस्क करता है तो उसका ये अमल उसको इसी तरह से बाहर फेंक देता है, इसी तरह से बाहर निकाल देता है दायरे से, जो अल्लाह का दायरा है, जो रसूल आले रसूल का सर्कल है, उसमें से निकाल के बाहर फेंक देता है, जिस तरह से बीज को बाहर निकाल के फेंक दिया जाता है, तो इस कैफियत को फिस्क कहा जाता है। इसीलिए गुनहगार को फासिक कहा जाता है, इसलिए कि वो उस सर्कल से निकल गया है। वमा यकफुरु बिहा इल्लल फासिकून, अवकुल्लमा आहदु अहदन नबदहु फरीकुम मिनहुम बल अक्थरहुम ला युमिनून। ये जब कभी भी अहद करते हैं, कोई भी अहद करे, नबदहु फरीकुम मिनहुम, तो इनमें से एक गरोह उस अहदो पैमान को पसे पुश डाल देता है,
उसको फेंक देता है। नबदा का मतलब होता है फेंक देना। अब यहां पे जो एक खूबसूरती है कुरान की, जो अजमत है, अगर आप गौर करें तो अल्लाह ने ये नहीं कहा कि जब भी कोई अहदो पैमान होता है तो ये सब उसकी मुखालफत करते हैं। फरीकुम मिन, जब हम किसी पे क्रिटिसाइज करें वी शुड बी बैलेंस्ड। क्रिटिसिज्म में भी हमें लिमिट्स को क्रॉस करने की इजाजत नहीं है। और कुल लमा, एक इंसान ने हमको तकलीफ पहुंचाई है, हम पूरी कौम को कसूरवार नहीं ठहरा सकते। जैसा कि एक जनरल परसेप्शन है, अनफॉर्चुनेटली सारे गोरे ऐसे होते हैं, सारे काले ऐसे होते हैं, सारे इंडियंस ऐसे होते हैं, सारे पाकिस्तानी ऐसे होते हैं। नो, दैट इज एब्सोल्युटली अब्सर्ड। सारे का लफ्ज जहां कहीं भी आपने इस्तेमाल किया, यू आर एट अ ग्रेट रिस्क। इसका मतलब कि आप अदालत के दायरे से खारिज हो गए, अदल के खिलाफ है। क्या आपने एक एक को एक्सप्लोर करके देखा है जो आप सारे का लेबल लगा रहे हैं और सारे पर लेबल लगा रहे हैं? अगर एक एक को आपने एक्सप्लोर करके हर हर फर्द को आपने देखा, कोई एक भी छूटा नहीं, ओनली देन यू आर अलाउड टू यूज दैट वर्ड। तो कभी भी हम जजमेंटल ना हो। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक बहुत खूबसूरत तालीम यहाँ पे दी, बल अक्सर हम ला युमिनून, बल्कि इनमें से अक्सर ईमान लाने वाले नहीं है, खासतौर पर वो के जो अहद व पैमान को बालाए ताकत देते हैं। वलम्मा जाअहुम रसूलुम मिन इंदिल्लाह, ये उनका पास था, अब जो प्रेजेंट है वो भी अल्लाह बयान कर। वलम्मा जाअहुम रसूलुम मिन इंदिल्लाह, जब एक रसूल आया जो अल्लाह की तरफ से पैगाम लाया, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुसद्दिकुन लिमा माहुम, जो कुछ उनके पास ऑलरेडी मौजूद है उसको वेरीफाई कर रहा है, वो उसकी तायद कर रहा है और उसको अप्रूव कर रहा है। नबद फरीकुम मिन अल्लज़ीना उतुल किताब, तो जिनको किताब दी गई है यहूद नसारा, इनमें से एक गरोह ने उसके साथ जो अहद पैमान किया और जो हक का पैगाम वो लेके आया उसको उन्होंने फेंक दिया। नबद फरीकुम मिन अल्लज़ीना उतुल किताब, किताब अल्लाह, किस चीज को उन्होंने फेंक दिया? किताब अल्लाह, जिनको किताब दी गई थी उन्होंने अल्लाह की किताब को फेंक दिया। वरा अज़ुहूरिहिम, बिहाइंड देयर बैक्स, दिस इज जस्ट वर्थलेस, इसकी कोई कीमत नहीं, दिस इज वर्थलेस। वरा अज़ुहूरिहिम कअन्नहुम ला यअलमून, एज़ इफ दे डोंट नो। अब इसमें जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो अरेबियन पेनिनसुला में, खास तौर से मदीने में, तीन जूश ट्राइब्स थे। एक का नाम था बनू कैनुका, दूसरे का नाम था बनू नदीर और तीसरे का नाम था बनू कुरैदा। और इन तीनों से रसूलुल्लाह ने पैक्ट्स और एग्रीमेंट्स इस्टेब्लिश किए और इनको रसूलुल्लाह ने स्पेशल दर्जा दिया कि अगर तुम इस्लाम नहीं भी लाना चाहते तो नो प्रॉब्लम, तुम अहले किताब हो, हम तुम्हारा रिस्पेक्ट करते हैं, तुम हमारे साथ पीसफुली रह सकते हो, बट कुछ शर्तें हैं। और उन शर्तों में से एक जो म्यूचुअली अंडरस्टूड, जो आर्टिकल्स थे उन पैक्ट्स के, वो म्यूचुअली एग्रीड अपॉन थे, उनमें से एक शर्त यह है कि तुम हमारे दुश्मनों की कभी मदद नहीं करोगे। जो मुशरिकीन हमसे लड़ेंगे, जब कभी भी जंग होगी, यू विल नॉट सपोर्ट देम। ये नहीं कहा कि तुम हमको सपोर्ट करोगे, नहीं, हमको भी सपोर्ट ना करो बट हमारे दुश्मनों को भी सपोर्ट ना करो। बट अनफॉर्चुनेटली जो उनके अंदर जेलसी थी, जो उनके अंदर एरोगेंस था, एरोगेंस की वजह से जेलसी, और फिर उस जेलसी की वजह से उन्होंने अनफॉर्चुनेटली अपने अहद पैमान को तोड़ा और बनू कैनुका ने जंग उहद में काफिरों का साथ दिया और बनू नज़ीर ने जंग खंदक में और बनू कुरैज़ा ने भी जंग खंदक में खयानत की। और जाहिर है कि जो अहद पैमान उन्होंने रसूलुल्लाह से बांधे थे वो उन्होंने तोड़ दिए। नबदा फरीकुम मिन अल्लज़ीना उतुल किताब, किताब अल्लाह वरा ज़ुहूरिहिम कअन्नहुम ला यअलमून, और वो सब कुछ जानते हुए भी ऐसे हो गए कि गोया कि वो कुछ नहीं जानते थे। तो इल्म वही है कि जिस पे अमल किया जाए, अगर अमल किया जाए तो वो इल्म है और अगर अमल न किया जाए तो वो पढ़ा लिखा जाहिल है, और जो पढ़ा लिखा जाहिल हो उसका हश्र रेगुलर जाहिल से भी ज्यादा संगीन होगा। उसको कंपाउंड जाहिल कहा जाता है, जाहिल मुरक्कब। एक तो ये कि हकीकत में जानता नहीं, और दूसरे ये कि ये तसव्वुर करता है कि जानता है, क्योंकि वो जानने का मतलब सिर्फ इंफॉर्मेशन को समझता है, मगर असल जानना नूरानियत है जो इंसान के दिल में आती है। असल इल्म इंफॉर्मेशन नहीं बल्कि वो नूरानियत है जो इंसान के दिल में आती है, और नूरानियत सिर्फ उसी दिल में आ सकती है जिसमें एरोगेंस और जेलसी और इस किस्म की गलाजतें और तारीखियां ना हो। वा आखिर दुआना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वसल्लल्लाहु